कुछ याद तुम्हें आता तुमसे जब ब्याह किया था राजा ने, तेरा ही पुत्र नृपति होगा ये वचन दिया था राजा ने। अब इस चालाकी को देखो किस ढंग से पलटा लेते हैं, परदेश भरत को भेज दिया अधिकार राम को देते हैं। बलिहारी ऐसी उस तब की जो देश देश में न्योते हैं, हो एक पुत्र को राज तिलक दो बेटे मामा जी के हैं। रानी ने फिर भी कहा वो दुष्टा हो मोन, राजपाट की बात में तू होती है कौन। मुझको समान है राम भरत एक ही पेड़ की शाखें हैं, मुझ चिड़िया के दो पर हैं यही दोनों मेरी दो आँखें हैं। यदि भरत राम सा प्यारा है तो राम भरत सा प्यारा है, गोदी का भरत दुलारा है तो राम नयन का तारा है। एक प्राण दो मूर्ति हैं एक देह दो हाथ, जैसे हो बादाम में दो दो गिरियां साथ। दासी बोली नहीं तुम समझी मेरी पीर, नेकी करते है बदी फूट गई तकदीर। क्या गरज पड़ी ऐसी मेरी जो अपना मुँह नुचवाऊंगी, दोनों में कोई हो राजा मैं दासी ही कहलाऊंगी। मैंने तो फर्ज अदा कर दी अब तलक नमक जो खाया है, इसलिए भरत का है ख्याल बरसों तक गोद खिलाया है। रानी शतरंज बिछी है ये जिसमें की मात तुम खाओगी, नक्शा ऐसा बनता जाता घर ही में जिच हो जाओगी। तुम घोड़े की चालों पर है प्यादा सा उधर दे रहा है, रस्ते वजीर ने रोके हैं रुख बादशाह का फेरा है। तुम उस तब जिसे समझती है वे कुश्ती लड़ने का दंगल है, इस ओर अकेली एक तुम्ही उस ओर प्रजा तक का बल है। देखें अब कौन विजय पाए लक्ष्मी किस पर बलिहारी है, सच तो यह है कौशल्या से पूरी मुठभेड़ तुम्हारी है। यदि तुम इस रण में हार गई तो भरत रहेगा दासों में, रखेगी तुमको कौशल्या दासी समान रनिवासों में। दिख ऐसे परवश जीवन पर क्यों पड़ा समझ पर पत्थर है, अधिकार नहीं सम्मान नहीं तो मर जाना ही बेहतर है। काम कर गई अंत में नागिन की फुंकार, लगी कांपने के कई कहने लगी पुकार। अबला सबला हो जाती है जब तिया चरित्र दिखाती है, पल में करती है शत्रु मित्र मित्रों को शत्रु बनाती है। क्या विस्मय था क्या जादू था जो सर पर चढ़कर बोल उठा, उस ओर शारदा का चक्कर होनी के पर्दे खोल उठा। के आगे घूमी गम की तस्वीर खुशी बनकर, होनी सिर पर आकर खेली रह गई वही मर्जी बनकर। दासी से कहा ठीक ही है अब ध्यान मुझे भी होता है, अपना अपना ही होता है तो गैर गैर ही होता है। मेरा तू भला चाहती है तुझको पहचान लिया मैंने, निश्चय ही कपट भूप में है ये सब कब जान लिया मैंने। तू बुद्धिमती है बूढ़ी है तू ही अब मार्ग दिखा मुझको, हो भरत लाल को राज तिलक वे सरल उपाय बता मुझको। पलटा खाया समय ने पलट गई तकदीर, दोनों ऐसे मिल गई हुई सरकर आखिर। क्षण भर में बोली फिर दासी अपनी जय पर किंचित हंसकर, अवसर पर जाल डाल देना उड़ने न पाए पक्षी फंसकर। होगा यह याद तुम्हें रानी दो बर राजा पर थाती है, ये घर का युद्ध जीतने को बस वही तीर दो काफी है। आज ही खेलना है शिकार रखो विषबाण बुझा कर तुम, मौके पर उन्हें चला देना मृग की चौकड़ी भुला कर तुम। नृप जब अंतपुर में आए तिरछी कर भवें कमानों को, पहले दिखलाओ त्रिया चरित्र फिर मांगो उन वरदानों को। मांगना खूब चतुराई से जो मांग सफलता पा जाए,
उस समय मांगना जब राजा सौगंध राम की खा जाए। कहना दो बचन मांगती हूँ राजा श्री भरतलाल जी हूँ। 14 बरसों को रामचंद्र तपसी बन कर बनवासी हो। कुबरी न की क्रूर कृति कह कह कपट कुपाठ कर डाली वे कुटिलता नवे न उकठ कुकाठ। रानी प्रसन्न होकर बोली तेरी मति की बलिहारी है अब से भरत ऋणी तेरा तू ही उसकी महतारी है। मुझ सीधी न ये समझा था क्या राम भरत की जोड़ी है। दासी तुझ पर वारी जाऊं दीवार कपट की तोड़ी है। कुबड़ है नहीं बुद्धि की गठरी तुझे दिया विधाता ने। सिर में न ठसी तो पीठ मध्य रख दी भगवान विधाता ने। मंथरा कदापि नहीं होगी कौशल्या की मनमानी अब। युवराज बनेगा भरतलाल हठ मैंने यही ठानी अब। क्या मजाल है अब राजा की अधिकार भरत का चूर करें। पर एक बात मैं कहती हूँ गर तू उसको मंजूर करे। है रामचंद्र भी राजकुंवर कोमल है निरपराधी है। बन को है 14 बरस बहुत 2-4 बरस ही काफी है। ये सुनते ही मंथरा उठी नयन मरोड़। हाथ भूमि पर मार कर बोली धीरज छोड़। आई जब नाव किनारे पर तो चल दी फिर तूफानों में। अपने हाथों में मार रही तुम आप कुल्हाड़ी पैरों में। समझा कर हारी मैं तुम फिर भी बहकी जाती हो। जो करे तुम्हारा सर्वनाश उस पर ही दया दिखाती हो। रानी जी राज महोत्सव की हो रही धूम 14 दिन से। लो उसका बदला लगे हाथ तुम उसको कौशल्या सौतीन से। वह एक एक दिन के बदले एक एक साल तक आह भरे। बेटा 14 दिन के बदले 14 बरसों बनवास करे। फिर भरतलाल इतने दिन में जनता के प्रिय हो जाएंगे। यदि राम हटाना भी चाहे तो हटाने उनको पाएंगे। तीसरे शीघ्र ही आने पर ये राज्य राम ही पाएंगे। यदि 12 साल है वन में हक से बेहक हो जाएंगे। फिर तेरे साल नहीं अच्छे इस कारण 14 वाजिब है। कहती है मेरी सरस्वती 14 ही साल मुनासिब है। सब समझ गई सब जान गई अब आग लगाओ वन में तुम। वे देखो संध्या होती है बस जाओ कोप भवन में तुम। रानी में पूरी तरह भड़की जब ये आग। अनशन पाटीले पड़ी दिया अन्न जल त्याग। कर दिए वस्त्र सब तार तार लटके मोती जंजाल हुए। बाली में झुप के उलझ गए चोटी के बाल बवाल हुए। थी लाल मांग पर अब आंखों में काजल ने काले गाल किए। सिंगार दान पर तेल पड़ा कंघी ने दांत निकाल दिए। मिस्सी ने होठ किए काले वो टेढ़ी कुटिल कराल हुई। सर की सारी सारी सर की भूचाल श्वास की चाल हुई। वे पुष्पलता जैसी काया इस समय उजाड़ हो गई है। दासी के हवा बदलते ही रानी पतझड़ हो गई है। फूले फूले शाम को आए दशरथ राव। कैकेयी को देख कर बोले सरल स्वभाव। हे प्राण प्रिय हैं ये क्या बोलो तो ढंग बेढंगा क्यों है। बेबखत फूल से मुखड़े का हो रहा मलिन रंग क्यों है। जिन आँखों ने हो त्रास दिया वे आंखें फुड़वा दूंगा मैं। जो जीवा कड़वा बोली हो वे जिन्हा कटवा दूंगा मैं। लटके मोती क्यों बिखरे हैं मन मार मार क्यों मचला है। बढ़ गई मांग उलझन में हो का कुल रंग बदला है। क्यों कोप भवन में बैठी हो क्यों भारी तुमको पल पल है। जो तुम्हें प्राण से प्यारा है उसका अभिषेक दिवस कल है। उठो 16 सिंगार करो क्यों धूल धूसरित हो रानी। क्या संकट है क्या पीड़ा है क्या इच्छा है मांगो रानी। राजा के ये शब्द सुना खोले दोनों नैन। गहरी सांसें छोड़ कर बोली रानी बहन। मैं कौन तुम्हारी होती हूँ क्यों मुझे सताने आए हो। मन में रखते हो स्वार्थ भाव प्रत्यक्ष मनाने आए हो। इस जग में कौन हुआ किसका सब मुंह देखे की चाहती हैं।
है वही तुम्हारी प्राण पिया जिससे पूरी अपनायत है। तुम कहते हो मांगो रानी, वे जान मांग पर मिटती है। बिन मांगे मोती मिलते हैं, मांगे से भीख न मिलती है। अच्छा जो मांग शीश पर है, देखिए मांग क्या देती है। बिखरे बालों को मांग सदा हाथों से बंधवा देती है। उत्तर में नृप ने कहा, धन्य तुम्हारा ज्ञान, तुम अपनी ही मांग का करती हो अपमान। सम्मान मांग का रानी जी पूछो अपनी इस पटियों से। प्रियतम की प्रिया इसी से हो, भरती हो इसे मोतियों से। ऐसे वैसे से मत मांगो, मांगो उससे जो पूरा हो, जो सदा मांग का प्रेमी हो, जो सदा बात का सच्चा हो। अच्छा ये कविता जाने दो, बतलाओ तो क्यों फूटी हो। तुम तो फूलों सी हंसती थी, इस समय क्या हुआ रोती हो। महाराज की बात सुन उठे टीबे पीर, बोए पर बल आ गए और संभाले तीर। बोली तुम मेरे स्वामी हो, मेरा मन रखने वाले हो। रघुवंशी हो, सतवादी हो, प्रण पालन करने वाले हो। राजेंद्र धर्म के पुरुषों का जो कहते हैं सो करते हैं। प्रणवीर वही कहलाते हैं, जो प्रजा पर अपने मरते हैं। चाहे हो जाए मित्र शत्रु, चाहे संसार पलट जाए। सिर कट जाए तो कट जाए, पर वचन नहीं जाने पाए। कुछ ध्यान तुम्हें है, तुम पर है मेरे दो दो वरदान प्रभु। वही मेरे धन मुझको दो, बनते हो यदि धनवान प्रभु। राजा बोले बस यही, इस पर ही ये स्वांग। इतनी लंबी भूमिका और जरा सी मांग।